बंदर खेतों में जा रहा होता है कि अचानक खाई आ जाती है और बाइक खाई में गिर जाती है। बंदर बाइक को बचाने के लिए उसी गहरी खाई में कूद जाता है। फिर बाइक को उठाते हुए अचानक एक गोल्डन पॉट मिलता है। बंदर उसे भी साथ ले लेता है और अपने घर ले जाकर गोल्डन पॉट में एक अंडा डालता है कि अचानक उसमें से गोल्डन अंडे निकलने लगते हैं। फिर बंदर थक कर आराम करने के लिए सो जाता है कि मुर्गी गोल्डन पॉट में चली जाती है और सुबह होते हुए अचानक से गोल्डन पॉट में से बहुत ज्यादा मुर्गियां निकलकर पूरे घर में फैल जाती हैं। तभी बंदर गोल्डन पॉट को उठाकर भागने लगता है कि मुर्गियां पूरे गांव में फैलने लगती हैं। फिर बंदर बाइक से जंप करते हुए उसी खाई में गोल्डन पॉट को फेंक देता है। क्या आपने इसके लिए लाइक सब्सक्राइब किया?